दोस्तों, आप लोग जब फेसबुक पर कोई भी वीडियो को स्क्रॉल करके देखने जाते हो, उसका साउंड नहीं सुनाई दे रहा है, साउंड नहीं आ रहा है और आप लोग चाहते हैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना, तो मैं इसके लिए आप लोगों को एक सीधा सा सेटिंग बता दूंगा। उस सेटिंग को करने से आप लोगों का ये जो दिक्कत आ रहा है, ये जो प्रॉब्लम आ रहा है, ये समस्या समाधान हो जाए। तो उसके लिए क्या करना होगा पता है? इस शॉर्ट्स का नीचे में देखो प्ले बटन सो रहा है, उस प्ले बटन में तुरंत से दबा दो एंड जाके देख लो फेसबुक स्क्रॉलिंग टाइम या फेसबुक में स्क्रॉल करने टाइम जो वीडियो को देखते हो, वीडियो देखने टाइम जो साउंड नहीं आता है, वो साउंड का समस्या कैसे समाधान करोगे उस वीडियो में मैं बता दिया हूँ।